हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल नॉलेज ट्यूब स्पोर्ट्स पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे केंट वर्सेज सुसेक्स के बीच जो आपको फ्रेंड्स T20 ब्लास्ट मैच होगा। फ्रेंड्स आपको मैच होगा स्टार्ट आज ही। फ्रेंड्स आपको 28 सितंबर को फ्रेंड्स आपको आज शाम में आपको मैच होगा स्टार्ट। इस मैच का आपको फ्रेंड्स फुल प्रिपरेशन देंगे, प्लेइंग 11 देंगे, बैटिंग ऑर्डर देंगे, बताएंगे फ्रेंड्स आप लोगों को पिच रिपोर्ट, और फ्रेंड्स बताएंगे आप लोगों को इसी वीडियो के अंतिम में ड्रीम 11 पर टीम बनाकर आपको फ्रेंड्स अपने टीम में दोनों टीम में से किस प्लेयर को पिक करके एक बेस्ट टीम क्रिएट करना है। तो फ्रेंड्स आप लोगों को इसी वीडियो के अंतिम में बताएंगे, तो आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहना। उससे पहले यदि फ्रेंड्स आप लोग चैनल पर नए हो तो आप लोग फ्रेंड्स चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स आप लोगों को इस चैनल पे इसी तरह का वीडियो मिलते रहता, तो आप फ्रेंड्स सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो फ्रेंड्स आप वीडियो को एक लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मैच की बात करें केंट वर्सेज सुसेक्स के बीच जो आपको फ्रेंड्स T20 ब्लास्ट मैच होगा। फ्रेंड्स आपको आज ही मैच स्टार्ट होगा 18 सितंबर को। फ्रेंड्स आपको आज शाम में 7 बजे मैच होगा स्टार्ट। वेन्यू की बात करें इर्विगस्टन बर्मिंघम। पिच रिपोर्ट की बात करें तो देखिए फ्रेंड्स आपको इस पिच पे न्यूट्रल विकेट है एंड मोस्टली हेल्प बैट्समैन पेसर बॉलर। आपको इस पिच पे आज दोनों टीम के बैट्समैन को भी हेल्प मिलेगा एंड आपको दोनों टीम के बॉलर को भी हेल्प मिलेगा, दोनों टीम के डेथ बॉलर को। तो फिर अपनी टीम में आज आप लोग बैट्समैन को भी एंड बॉलर को भी दोनों को फ्रेंड्स पिक कीजिएगा, तब आप लोग फ्रेंड्स एक आज आप बेस्ट टीम क्रिएट करिएगा। आपको फ्रेंड्स फुल टीम फ्रेंड्स आपको मिलेगा टेलीग्राम पे 10 मिनट पहले फुल टीम दूंगा टेलीग्राम पे COBC के साथ। तो फ्रेंड्स आप लोगों को टेलीग्राम से ज्वाइन हो जाना है। फ्रेंड्स आप लोगों को टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप लोग फ्रेंड्स लिंक से आज टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाना। आपको 10 मिनट पहले फुल टीम टेलीग्राम पर दे दूंगा, आप लोग फ्रेंड्स ज्वाइन हो जाना। केंट की प्लेइंग 11 की बात करें, आपको ओपन करेंगे जैक करोली, डेनियल बेल डोमंड, जोए डेनली, सैम बिलिंग्स, जैक लिनिंग, एलेक्स ब्लेक, जॉर्डन कॉक्स, सैफियन शारिफ, क्विस अहमद, मैट मिलन्स, फ्रेड क्लेसन। अगर फ्रेंड्स इस टीम की इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें जिसे आप टीम में पिक कीजिएगा, तो आप टीम में लीजिए पहले जैक करोली को, डेनियल बेल डोमंड को, जोए डेनली को, जैक लिनिंग को, नीचे आपको प्लेयर है मैट मिलन्स, फ्रेड क्लेसन। आप लोग टीम में यहाँ से आज आप लोग 6 प्लेयर को टीम में पिक जरूर कीजिएगा। तो बताएंगे फ्रेंड्स आप लोगों को इसी वीडियो के अंतिम में ड्रीम 11 पर टीम बनाकर आपको फ्रेंड्स अपने टीम में दोनों टीम में से किस प्लेयर को पिक करके एक बेस्ट टीम क्रिएट करना है। तो फ्रेंड्स आप लोगों को इसी वीडियो के अंतिम में बताएंगे, तो आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहना। फिर देखिए आपको पिछले मैच में जोए डेनली 3 ओवर बॉलिंग किया, 20 रन दिया, 1 विकेट मिला। फिर आपको पिछले मैच में एडम मिलियन 4 ओवर बॉलिंग किया, 30 रन दिया, 1 विकेट मिला। फिर आपको पिछले मैच में फ्रेड क्लासन 3 ओवर बॉलिंग किया, 41 रन दिया, विकेट नहीं मिला। फिर आपको पिछले मैच में फ्रेड मैट मिलन्स 4 ओवर बॉलिंग किया, 24 रन दिया, 4 विकेट मिला। फिर आपको पिछले मैच में क्विस अहमद 4 ओवर बॉलिंग किया, 13 रन दिया, 2 विकेट मिला। फिर आपको पिछले मैच में जैक लिनिंग 2 ओवर बॉलिंग किया, 7 रन दिया और 2 विकेट मिला। अगर फ्रेंड्स इस टीम की इंपॉर्टेंट बॉलर की बात करें जो फ्रेंड्स आप टीम में जरूर पिक कीजिएगा, तो आप टीम में लीजिए पहले जोए डेनली को, फ्रेड क्लेसन को, मैट मिलन्स को, क्विस अहमद को। आप लोग फ्रेंड्स टीम में यहाँ से आज आप लोग 4 प्लेयर फ्रेंड्स टीम में यहाँ से पिक करके आज आप लोग चलिएगा। आपको ओपन बॉलिंग करेंगे जोए डेनली, फ्रेड क्लेसन। आपको डेथ बॉलिंग करेंगे मैट मिलन्स, फ्रेड क्लेसन आपको डेथ बॉलिंग करती है इस टीम के। सुसेक्स की प्लेइंग 11 की बात करें, आपको ओपन करेंगे फिलिप साल्ट, लुक राइट, रवि बोपारा, डेनरी रोलेंस, डेविड विशेष, जॉर्जे गार्टन, ओली एडवर्ड रॉबिन्सन, माइकल क्लेडन, विल बियर, ट्रैमल मिल्स, आर्चू लिनहम। अगर फ्रेंड्स इस टीम की इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें जिसे आप टीम में जरूर पिक कीजिएगा, तो आप लीजिए पहले फिलिप साल्ट, लुक राइट, रवि बोपरा, डेविड विशेष, जॉर्जे गार्टन, विल बियर और ट्रैमल मिल्स को। आप लोग फ्रेंड्स टीम में यहाँ से भी आज आप 5 या 6 प्लेयर को फ्रेंड्स टीम में यहाँ से आप लोग पिक करके चलिएगा। तो बताएंगे फ्रेंड्स आप लोगों को इसी वीडियो के अंतिम में ड्रीम 11 पर टीम बनाकर
फ्रेंड्स आपको अपनी टीम में दोनों टीम में से किस प्लेयर को पिक करके एक बेस्ट टीम क्रिएट करना है, तो आप लोगों को इसी वीडियो का अंतिम बताएंगे, तो आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहना। फिर देखिए आपको पिछले मैच में जोडे गार्टन 4 ओवर बॉलिंग किया, 44 रन दिया, 1 विकेट मिला। फिर आपको पिछले मैच में आर्चू लेनहम 3 ओवर बॉलिंग किया, 39 रन दिया, 1 विकेट मिला। फिर आपको पिछले मैच में टैमल मिल्स 4 ओवर बॉलिंग किया, 39 रन दिया, 3 विकेट मिला। फिर आपको पिछले मैच में रशीद खान 4 ओवर बॉलिंग किया, 25 रन दिया, 1 विकेट मिला। फिर आपको पिछले मैच में विल बियर 1 ओवर बॉलिंग किया, 9 रन दिया, विकेट नहीं मिला। फिर आपको पिछले मैच में क्रिस जॉर्डन 4 ओवर बॉलिंग किया, 35 रन दिया, 1 विकेट मिला। अगर फ्रेंड्स इस टीम की इंपॉर्टेंट बॉलर की बात करें जिसे आप टीम में फ्रेंड्स जरूर पिक कीजिएगा, तो आप टीम में लीजिए पहले जोजे गार्टन, आर्ची लेनहम, टैमल मिल्स, विल बियर। आप लोग फ्रेंड्स टीम में यहाँ से आज आप लोग 4 लोग फ्रेंड्स टीम पिक करके चलिएगा। फिर आपको रशीद खान फ्रेंड्स आपको नहीं खेलेंगे, तो इसलिए आज से आप लोग ड्रॉप कर दीजिएगा। आपको नहीं खेलेंगे जैसे रशीद खान, क्योंकि IPL होगा उसमें आपको खेलते न जाएंगे रशीद खान, इसलिए आज आपको नहीं खेल पाएंगे। आपको ओपन बॉलिंग करेंगे जोजे गार्टन, एचू लेनहम। आपको डेथ में बॉलिंग करेंगे टैमल मिल्स, जोजे गार्टन। तो चलिए फ्रेंड्स अभी आप लोगों को ड्रीम 11 पर टीम बनाकर बताएंगे आपको अपनी टीम में किस प्लेयर को पिक करके एक बढ़िया टीम बनाना है। देखिए अभी टीम मिलेंगे हम आपको फिलिप साल्ट को। आपको बैटिंग करने आएंगे फ्रेंड्स ओपन। ये फ्रेंड्स आज आपके लिए स्मॉल लीग के लिए भी प्लस ग्रैंड लीग फ्रेंड्स दोनों के लिए बेस्ट होगा। बैटिंग करने फ्रेंड्स आपको ओपन आएंगे, तो फ्रेंड्स आप लोग टीम में से आज के मैच में पिक करके जरूर चलिएगा। फिर देखिए फ्रेंड्स आज हम टीम मिलेंगे हम 5 प्लेयर को अपने बैटिंग सेक्शन में। फिर आपको 5 प्लेयर एक बेस्ट प्लेयर है। आप लीजिए पहले लुक राइट, बैटिंग करने आएंगे ओपन, एक अच्छे फॉर्म में भी है। ये भी फ्रेंड्स आपके लिए स्मॉल लीग प्लस ग्रैंड लीग दोनों के लिए बेस्ट पिक है। बस आप लोग टीम में पिक कीजिए लुक राइट को। फिर हम लेंगे रवि बोपरा। आपको बस बैटिंग करने फिर आपको आएंगे 3 रन रवि बोपरा। एंड आपको सब बॉलिंग भी आप करेंगे, फिर आपको बॉलिंग भी कर सकते, कभी 2 ओवर कभी 3 ओवर आपको बॉलिंग भी पार्ट टाइम कर सकते एंड बैटिंग भी करते हैं 3 रन। तो आपके लिए भी बेस्ट पिक है, टीम पिक करके आज आप लोग चलिएगा। फिर आपको नीचे एक और प्लेयर है बिल्डू डायमंड। आपको बैटिंग करने आती है, ये भी ओपन। तो आज आपके लिए भी फ्रेंड्स स्मॉल लीग प्लस ग्रैंड लीग दोनों के लिए बेस्ट है। मीन्स आप लोग टीम में से भी पिक करके चलिएगा। फिर आपको नीचे एक और प्लेयर है जैकलिनिंग। आपको फ्रेंड्स बैटिंग करने नीचे आएंगे 5 रन बैटिंग करने आएंगे, फिर आपको बॉलिंग भी करेंगे। कभी आपको बॉलिंग कर दिया 2 ओवर, कभी 3 ओवर बॉलिंग करेंगे, कभी 4 ओवर बॉलिंग करेंगे। तो फ्रेंड्स आपको बैटिंग बॉलिंग फिर दोनों कर सकते हैं, तो इसलिए टीम में हम लोग लेंगे। फिर आप लोग भी टीम में लीजिए, बैटिंग बॉलिंग आपको दोनों से पॉइंट देंगे, तो टीम पिक करके चलिएगा। फिर आपको नीचे एक और प्लेयर है जैक कोहली। आपको फ्रेंड्स बैटिंग करने आते हैं फ्रेंड्स आपको ओपन। फ्रेंड्स आपको ये भी आज के मैच में स्मॉल लीग प्लस ग्रैंड लीग दोनों के लिए बेस्ट पिक है। बैटिंग करने ओपन आएंगे, टीम पिक करके चलिएगा। तो फ्रेंड्स अभी टीम में लेंगे हम 5 प्लेयर को। फ्रेंड्स आज आपके लिए 5 प्लेयर से पिक है स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों के लिए। आप लीजिए लुक राइट, रवि बोपरा, बेल्डोमन, जैकलिनिंग, जैक कोहली। आप टीम में 5 प्लेयर को पिक जरूर कीजिएगा। फिर देखिए फ्रेंड्स आज हम टीम में लेंगे हम 2 प्लेयर को अपने ओल्डर सेक्शन में। फिर आपको एक प्लेयर है जो डनली। आपको बैटिंग करेंगे 3 रन, बॉलिंग करेंगे ये भी आपको 4 ओवर। फ्रेंड्स आज आपके लिए भी स्मॉल लीग प्लस ग्रैंड लीग दोनों के लिए बेस्ट है। बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे, आप टीम पिक करके चलिएगा। फिर आपको नीचे एक और प्लेयर है डी विशेष। आपको फ्रेंड्स बैटिंग करने आती है 4 रन, बॉलिंग भी आपको करेंगे, कभी 2 ओवर कभी 3 ओवर बॉलिंग भी करेंगे, तो आपके लिए भी फ्रेंड्स बेस्ट है। फिर आप लोग टीम पिक करके चलिए। तो बस अभी टीम में लेंगे 2 प्लेयर। आपके लिए दोनों प्लेयर सेफ पिक है जो डनली, डी विशेष। टीम में फ्रेंड्स पिक करके चल सकते हो। आगे बढ़ने से पहले यदि फ्रेंड्स आप लोग चैनल पर नए हो, तो आप लोग फ्रेंड्स चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स आप लोगों को इस चैनल पे इसी तरह का वीडियो मिलते रहता है। तो आप फ्रेंड्स सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो फ्रेंड्स आप वीडियो को एक लाइक भी फ्रेंड्स आप लोग कर दीजिएगा। फ्रेंड्स आप लोग सब्सक्राइब करके चैनल को लाइक भी कर दीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स अभी टीम लेंगे हम 3 बॉलर को। सबको एक बॉलर है विल बियर। फ्रेंड्स आपको बॉलिंग करेंगे, आपको 4 ओवर। फ्रेंड्स टीम के मैन बॉलर है, आपको 4 ओवर बॉलिंग फ्रेंड्स कंफर्म में खेलेंगे, तो आपको 4 ओवर बॉलिंग करेंगे, टीम फ्रेंड्स पिक करके चलिएगा। फिर आपको नीचे फ्रेंड्स आपको एक और प्लेयर है टीम मिल्स। फ्रेंड्स आपको बैटिंग करने फ्रेंड्स आपको बॉलिंग आपको ये करेंगे, आपको 4 ओवर बॉलिंग कराएंगे 10 ओवर में। फ्रेंड्स आपके लिए भी आज के मैच में स्मॉल लीग प्लस ग्रैंड लीग दोनों के लिए बेस्ट पिक है। फिर आपको नीचे प्लेयर है एक प्लेयर है मिड मिनट्स में। आपको ये भी बॉलिंग करेंगे, आपको 4 ओवर। आज आपके लिए भी स्मॉल लीग प्लस ग्रैंड लीग दोनों के लिए बेस्ट पिक है। बॉलिंग आपको 4 ओवर करेंगे। तो बस अभी टीम में लेंगे हम 3 प्लेयर। आज आपके लिए तीनों प्लेयर सेफ पिक है विल बियर। नीचे आपको 2 प्लेयर है टीम माइल्स। आपको नीचे एक और प्लेयर है एमनेस
टीम में 3 प्लेयर को फिर पिक कीजिए। फिर आपको नहीं खेलेंगे, फिर आपको घोषित करना, फिर आपको नहीं खेलेंगे, IPL में बेस्ट होंगे, एडमली नहीं खेलेंगे, बेंगलुरु की तरफ से खेलते, मुंबई की तरफ से खेलते MI की तरफ से, तो आपको ये भी नहीं खेलेंगे। फिर आपको नीचे प्लेयर KET, फिर आपको ये भी नहीं खेलेंगे आपको इस मैच में आज आपको। तो बस आप टीम में लेंगे 3 प्लेयर को, आज अगले तीनों प्लेयर से पिक है, विल बियर लीजिए और नीचे आपको 2 प्लेयर है, टीमाइल्स और एम्बुलेंस, आप टीम में से 3 प्लेयर को टीम में पिक कीजिएगा। यदि फ्रेंड्स आप लोग खेलते हो स्मॉल लीग और हेड टू हेड, तो फ्रेंड्स देखिए आज कैप्टन आपको जॉय डैनली, आपको फ्रेंड्स बैटिंग करने आती है आपको 3 डाउन, बॉलिंग करेंगे आपको 4 ओवर। तो फ्रेंड्स आज आपके लिए स्मॉल लीग प्लस ग्रैंड लीग फ्रेंड्स दोनों के लिए बेस्ट कैप्टन के लिए, तो फ्रेंड्स आप इसे अपने खासकर स्मॉल लीग टीम में इसे आप लोग जरूर दीजिएगा कैप्टन। VC के फ्रेंड्स ऊपर फ्रेंड्स आपको एक प्लेयर है जैक लेनिंग, फ्रेंड्स आपको बैटिंग करने आप आएंगे 5 डाउन, बॉलिंग भी आप कहेंगे आपको 2-3 बार बॉलिंग कर सकते हैं, एक अच्छे फॉर्म में। फ्रेंड्स आप इसे अपने स्मॉल टीम में आज आप लोग इसे VC आप लोग जरूर दे सकते हो। तो फ्रेंड्स ये ही मेरी टीम। अगर फ्रेंड्स इस टीम में खूब चाहिए तो फिर से फ्रेंड्स आप लोगों से फुल टीम बना दूंगा टेलीग्राम पे 10 मिनट पहले कैप्टन VC के साथ। तो फ्रेंड्स आप लोगों को टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, फ्रेंड्स आप लोग लिंक से आज टेलीग्राम से ज्वाइन होना, फ्रेंड्स आपको 10 मिनट पहले फुल टीम टेलीग्राम कर दूंगा। तो फ्रेंड्स आप लोगों को टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लोग लिंक से आज टेलीग्राम से ज्वाइन हो जाना, आपको फुल टीम टेलीग्राम पर दे दूंगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।